जब भी हम किसी को कॉल करते हैं तो यहाँ पे एक ऐसा साउंड आने लगता है। इस साउंड को बंद करने के लिए हम एक एप्लीकेशन को इंस्टॉल करते हैं। हम सबसे पहले प्ले स्टोर वाले ऑप्शन में चलते हैं। यहाँ पे हम लोग सर्च करते हैं TTSLEX को सर्च करते हैं तो यहाँ पे एक एप्लीकेशन आता है, इसको हम इंस्टॉल कर लेते हैं। मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दूंगा, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर लीजिएगा, नहीं तो आप प्ले स्टोर से इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। डाउनलोड करने के बाद इसको इंस्टॉल कर लीजिएगा। यहाँ से हम पूरा बैक चलते हैं, यहाँ सेटिंग वाले ऑप्शन में चलते हैं। यहाँ पे लिखते हैं टेक्स्ट टू स्पीच, नहीं तो आप सेटिंग वाले ऑप्शन में जाके ढूंढ लीजिएगा तो यहाँ पे मिल जाएगा ऑप्शन। यहाँ वाले फर्स्ट वाले ऑप्शन को टच करके यहाँ पे जो हमारा फर्स्ट वाला ऑप्शन इसको भी टच कर ले रहे हैं और यहाँ पे जो नीचे का ऑप्शन उसको टिक कर दे रहे हैं, यहाँ से ओके कर दे रहे हैं। यहाँ से मैं इसको टच करने के बाद बैक आ जा रहा हूँ पूरा। यहाँ पे जो कॉलिंग वाला ऑप्शन है इसको मैं ऐसे टच किया रहूँगा तो एक ऑप्शन आता है ऐप इन्फो का, यहाँ से मैं इसको टच करता हूँ तो यहाँ पे स्टोरेज यूजेज वाला जो ऑप्शन है, यहाँ से मैं क्लियर डाटा का जो ऑप्शन है इसको टच कर ले रहा हूँ और यहाँ से ओके कर ले रहा हूँ। तो ये हमारा 100% जो भी सेटिंग है ये हो गया है पूरा। और यहाँ पे जो मैं रिकॉर्डिंग करूँगा यहाँ पे रिकॉर्डिंग होगा और साउंड भी नहीं आएगा। आशा करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगे, तो वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। यहाँ से मैं इसको डायलिंग वाला ऑप्शन भी शो कर रहा हूँ, देखिए यहाँ पे कोई आवाज़ नहीं आ रही है, ये 100% तरीका सही है और यहाँ से आपका भी हो भी जाता है। आशा करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका वर्तमान डेटा बैलेंस